हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं Vivo Y76 के अंदर अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर डायल पैड साउंड इनेबल करना हो तो कैसे कर सकते हैं, इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं हमारा ये डायल पैड ओपन कर लिया है। यहाँ से आप कोई भी नंबर डायल करते हैं आपको कोई साउंड सुनाई नहीं देता है। अगर आपको ये साउंड इनेबल करना हो तो कैसे कर सकते हैं, इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले चलना होता है सेटिंग में। तो यहाँ से हम आ जाएंगे सेटिंग में जाने के बाद साउंड का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली हम इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको नीचे आ जाना है और नीचे आ जाएंगे। यहाँ से आपको ऑप्शन दो मिल जाते हैं डायल पैड साउंड। इसे आप इनेबल कर देंगे डायल पैड टोन का। जैसे आप इसे इनेबल कर देंगे अब आपको जो साउंड है वो इनेबल हो चुका है। यहाँ से हम आपको चेक करा देते हैं। जैसे आप इस पर टैप करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं हमारा डायल पैड साउंड इनेबल हो चुका है। तो गाइस इस प्रकार से आप अपने फ़ोन के अंदर डायल पैड साउंड को इनेबल करा सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।